क्लेवाम 625 mg टेबलेट, एमोक्सिसिलिन एंड पोटासियम क्लेवोनेट टेबलेट 625 mg की टेबलेट है। इसमें 500 mg एमोक्सिसिलिन है, पोटासियम क्लेवोनेट डायलूटेड 125 mg। अल्केम हेल्थ साइंस की ये टेबलेट है। जिस किसी को भी सर्दी, खांसी, घाव, घोंस, गले में किसी तरह का प्रॉब्लम हो, वैसे पेशेंट को ये दिन में 2 बार लेना चाहिए। 100% के लिए है ये, डॉक्टर रिकमेंडेड मेडिसिन है ये।